हेलो मिस्टर दीपांशु जी, प्लीज पिकअप द कॉल। किसी ने आपको चाहने वाला दिल से याद कर रहा है मिस्टर दीपांशु जी। किसी को जरूरी बात करना है आपसे। कृपया आप जल्द से जल्द अपना फोन को रिसीव करें और उनसे बातें करें। किसी को जरूरी बात करना है आपसे मिस्टर दीपांशु जी। आपका फोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है मिस्टर दीपांशु, प्लीज पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल।